बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम एवरीवन। क्या हाल चाल है? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी आप लोगों की दुआओं के साथ बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज आप लोगों को एक नई रेसिपी बताऊंगी जो आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। चलो चलते हैं हम रेसिपी की तरफ। ये देखें, मैंने अच्छी तरीके से सब कुछ काट लिया था। चाइनी चावल आप लोगों ने खाए होंगे, लेकिन ऐसे चाइनी चावल जो आप लोगों ने कभी नहीं खाए होंगे वो आप लोगों को तरीका बताऊंगी। बहुत ही मज़े के बनने वाले हैं। जो चिकन मैंने बॉईल किया था वो अच्छी तरीके से हम लोगों ने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है। इसके अंदर हम लोगों ने सोया सॉस के 3 चम्मच ऐड करने हैं, वो भी अच्छी तरीके से मिक्स। जो सब्जी मैंने दिखाई थी वो आस्ता आस्ता इसके अंदर मिक्स करते जाना है, आस्ता आस्ता इसे भून लेना है। कुछ लोग इसको बॉईल करके भी इसके अंदर मिक्स करते हैं, लेकिन मैं बॉईल नहीं करती। इसी तरीके से हम लोगों ने भूनते जाना है। जल्दी से मेरी वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। साथ ही हम लोगों ने चाइनीज सॉल्ट ले लिया है, वो भी मैंने 20-30 रुपए का लिया था, ज़्यादा नहीं। आधा किलो मैंने गोश्त लिया था, वो भी कीमे वाला। आप लोगों को दिखाया था पहले मैंने किस तरीके से इसे बॉईल किया, फिर छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया। इसी तरीके से अच्छी तरीके से हम लोगों ने मिक्स करते जाना है। और आगे देखना हम लोगों ने क्या करना है इसे। आगे हम लोगों ने सूखा धनिया का पाउडर 2 चम्मच इसके अंदर ऐड करने हैं। बंद गोभी आप लोगों को दिखाई थी वो भी इसके अंदर ऐड करनी है। इसी तरीके से अब अच्छी तरीके से हम लोगों ने क्या करना है, इसे मिक्स कर लेना। जो इसका मसाला है इसके अंदर मेल्ट हो जाए, अच्छी तरीके से हम लोगों ने इसे भून लेना है। साथ ही मेरी वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी किया करो, साथ ही कमेंट भी किया करो कैसी बनी। ये कैसी बनी है जल्दी से कमेंट में बताना है कैसी बनी है ये मेरी रेसिपी। 4 अदद मैंने अंडे लिए थे, तोड़ फोड़ के इस डब्बे में डाल लिया। अब अच्छी तरीके से हम लोगों ने मिक्स करना है। साथ ही मैंने इसके अंदर हल्दी डाली है, नमक डाला है, मैंने क्या क्या चीज़ें हैं वो आप लोग गौर से देखनी है। काली मिर्च का पाउडर भी डाला है और इसमें जर्दा रंग भी डाला है। ये देखिए, सिर्फ इतना सा हम लोगों ने डालना है ताकि जो इसका कलर है बिल्कुल चेंज हो जाए। अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है ताकि जो कलर है अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाए। अगर आप लोगों के घर में घी है या ऑयल है, मैंने तो घी का इस्तेमाल किया था, ये देखें। और इसको अच्छी तरीके से हम लोगों ने गर्म कर लेना है। कमेंट में लाजमी बताना है। अब तक करीबन हमारा जो ऑयल है बिल्कुल गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर हम और एक बात गौर से सुनना है, इसकी जो डो है हम लोगों ने मोटी बनानी है, बिल्कुल पतली नहीं बनानी। ये देखें, मैंने मोटी बनाई है। इस बार मैंने अंडे को फ्राई किया है, पहले मैंने उबाइल करके इसके। अगर आप लोगों का दिल नहीं चाह रहा फ्राई करने को तो आप उबाइल के भी इसके अंदर मिक्स कर सकते हैं। तकरीबन हमारा जो अंडा है दोनों तरफ से फ्राई हो चुका है। अब हम लोगों ने इसको उतार के छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है। वो कैसे काटना है वो आप लोगों को तरीका बता रही हूँ। इस तरीके से उसी चम्मच के साथ इस तरीके से हम लोगों ने काट लेना है। और ये देखिए कितने छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने काट लिया है। ये देखिए, बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं है, बहुत ज़्यादा बड़े भी नहीं है। ये वो पानी है जिसमें हम लोगों ने चिकन को बॉयल किया था, वो इसके अंदर हम लोगों ने ऐड करना है पानी, ताकि जो हमारे चाइनी चावल हैं और भी मज़े के बन जाएं। तकरीबन मैंने तीन तीन डब्बे मैंने चावलों के लिए थे, अच्छी तरीके से उसे भिगो के रख लिया है। और 4 डब्बे हम लोगों ने पानी के ऐड करने हैं। जब तक हमारा पानी बॉयल नहीं होता तब तक हम लोगों ने दूसरी तरफ चले जाना है। चावलों को अच्छी तरीके से, ये देखें, मैंने पहले ही भिगो के रख लिया था। अब इसके अंदर चावलों को ऐड करना है क्योंकि हमारा जो पानी है बिल्कुल पक चुका है। चावलों को हम लोगों ने ऐड कर लिया है। अब हम लोगों ने अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। तकरीबन जो हमारा पानी है बिल्कुल सूखना शुरू हो गया है, यानी कि खुश्क हो गया है। गरम मसाले को हाथ से हम लोगों ने अच्छी तरीके से मसल लेना है। हमारी जो चावलों की खुशबू, हाथ से मलने से जायका बहुत ही मज़े का हो जाता है। हमारा पानी बिल्कुल खुश्क हो गया है। अब हम लोगों ने बाह में रख देना है इसे। जो हम लोगों ने अंडों को फ्राई किया है वो भी छोटे छोटे टुकड़ों को इस तरीके से फैला देना है। अब अंडों को भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और चावलों को हम लोगों ने बाह में रख देना है। चावल हमारे बिल्कुल तैयार हो चुके हैं, ये देखें किस तरीके से बन गए हैं। चाइनी चावल बहुत ही मज़े के बन गए हैं। और इंशाल्लाह दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।